हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए घरेलू नुस्खे में एक ऐसा उपाय लाई हूँ जो पुरानी खांसी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो सूखी खांसी होती है वो ठीक करता है। कैसे ठीक होगा? इसे हम पुराने से पुराना जो बलगम होता है या खांसी होती है, सोते समय हम जब लेटते हैं तो आराम से सोने का जब टाइम होता है तब हम चैन से सो नहीं पाते हैं और उसमें खांसी आती है और हमारी नाली में सांस लेने में तकलीफ होती है। आप सभी जानते हैं ये बलगम हल्का सा थोड़ा सा बलगम आता है और खांसी होती है, इससे हमें परेशानी होती है और नाली में सूखापन सा लगता है। ये तो आप सभी जानते होंगे। यह खांसी बड़े बूढ़ों के लिए हमेशा ज़्यादा ही होती है और उनको ज़्यादा तकलीफ करती है क्योंकि उन्हें ज़्यादा कमजोरी होती है और उनकी नींद इस तरह से खांसी आने से उनकी नींद नहीं पूरी होती है और वो चिड़चिड़े मिजाज के बात बात पे गुस्सा भी आता है। आइए अब हम शुरू करते हैं उस खांसी के उपाय के लिए हमें क्या करना है। 6-7 हमने मुनक्के लिए हैं और 6-7 हमने काली मिर्च लिए हैं। इन मुनक्कों को हमें एक तवे पे गरम करना है। आइए हम बताते हैं कैसे करना है। एक पैन लेंगे, इसको धीरे आंच पे हम इसको कर देंगे और इन मुनक्कों को हल्का सा ऐसे गरम कर लेंगे। ये बड़े मुनक्के लेने हैं आपको, आप देख सकते हैं ऐसे बड़े मुनक्के लेने हैं। ये इससे भी बड़े मिल जाएं तो आप बड़े मुनक्के बाजार से ला सकते हैं और इनको आप दबा दबा के हल्का सा गैस पे ऐसे सेक लीजिएगा। ये हाथ से या आप चम्मच से किसी से भी सेक सकते हैं। ये हल्के से ऐसे दब जाएंगे तो एक तो गर्म हो जाएंगे, उनमें से बीज भी आराम से निकल जाएगा। तो आप ये देखिए, अब इसमें से ये गरम जैसे हो गए तो इसमें से हमें बीज निकाल लेना है। दोस्तों इसमें बीज होते हैं, इस तरह से आप सारे बीज साफ कर लेंगे। आप देख सकते हैं ऐसे ये छोटे छोटे से बीज होते हैं इनमें। हल्का सा हमने गरम करके इसको ऐसे निकाल लेना है। प्लेट में या कहीं भी आप रख लीजिएगा और इसको बीच में हमें ऐसे मुनक्की के बीच में हमें काली मिर्च रखनी है। इस तरह से हम सारी काली मिर्च रखकर तैयार कर लेंगे। इन्हें आपको दूध से नहीं लेना है ना गर्म पानी से लेना है। वो इसके मुनक्के के भी कई फ़ायदे होते हैं, वो हम आगे आपको बताएंगे कि इसके और फ़ायदे भी कैसे कैसे होते हैं। ये हम आपको खांसी का बता रहे हैं कि हमारे यहाँ सोते समय खांसी होती है। ये देख सकते हैं इस तरह से आपको तैयार करना है और इस काली मिर्च को आप किसी इमाम दस्ते से या चकले पर रखकर हल्का से ऐसे कूट लीजिएगा। ये काली और इस तरह से आप 5 मुनक्के आप तैयार कर लीजिएगा और सोते समय आप जब सो रहे हों तो उससे पहले नहीं लेना है आपको। जब बिल्कुल खा लें, पी लें, दूध भी पी लें, जब सोते समय आप 5 मुनक्के आप लेट के लीजिए और इनको मुंह में रखकर धीरे धीरे 5 ऐसे आपको 5 मुनक्के लेने हैं। ये 5 मुनक्के लेने हैं, ऐसे आप तैयार कर लेंगे। ये 5 मुनक्के आपको लेने हैं सोते समय, दूध पी ले, खाना खाने सबके बाद लेने हैं आपको। तो 5 मुनक्के लेकर उनको धीरे से मुंह में रख लीजिएगा, दांतों के नीचे दबाकर उन्हें धीरे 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 चूसिएगा और 3-4 मिनट तक चूसिए, जिससे उसका रस गले में जाएगा तो खांसी में आराम आएगा। जो हल्की सी हमारे खांसी में बलगम निकलता है उससे खांसी उड़ती है, जो नली में सूजन सूखी सूखी सी होता है उससे आराम आएगा। और इस तरह से आप इसको 1 हफ्ते लेते रहेंगे तो आपको खांसी में आराम आएगा। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया है कि आपको दांतों के नीचे रखकर चूसना है, इसे 2-3 मिनट तक चूसता रहना है, जिससे कि आपकी धीरे धीरे गली में जो तरावट आएगी उससे आपकी खांसी धीरे धीरे और रस भी जाएगा तो खांसी ठीक हो जाएगी और सूखी खांसी हमेशा के लिए आपकी खत्म हो जाएगी। इसको आप महीने में सर्दियों के दिनों में आपको ये उपाय करते रहना है और इसके बाद जो भी फायदा हो उसको आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के संग ज़्यादा से ज़्यादा यह जानकारी शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी कोई भी परेशानी हो तो मेरे उसके ऊपर मैं मेरे घरेलू नुस्खे में जिससे मैं आपको बता सकूं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।